Good morning, dear student. Myself, Megha Parashar from SIRT SP. Now we will start the tablets. Tablets is defined as a compressed solid dosage form containing medicaments with or without excipients. According to the Indian Pharmacopoeia, pharmaceutical tablets are solid, flat, or bioconvex dishes. Unit dosage form prepared by compressing a drug or a mixture of a drug with or without diluents. These are the following advantages of unit dosage form tablets in comparison to capsule or other dosage form. They are unit dosage form and offer the greatest capability of all oral dosage form for the greatest dose precisions and the least content variability. That means इसमें variability की chances जो होते हैं बहुत ही कम होते हैं. Cost जो होती है इसकी lowest होती है in comparison to all other oral dosage form. And lighter होता है इसकी वजह से इसको carry करना बहुत easy होता है. Compact shape में compact भी है तो इसका जो transportation है वो भी बहुत easy होता है. Easiest and cheapest to package and strip. मतलब बहुत ही easy और cheapest है इसकी packaging और जो stripping है. तो easy to swallowing मतलब आप इसको निगलना बहुत ही आसान है क्योंकि जब हम इसमें test masking कर देते हैं तो इसकी जो surface होती है बहुत ही smooth हो जाती है coating कर देते हैं. की वजह से इसको swallowing करना बहुत ही easy होता है and least tendency for a hangup and the sustained release product जो होता है इससे prepared करना बहुत ही possible है. जब हम enteric coating जो है tablet की जो भी core drug है हमारे पास medicament है उसको अगर हम enteric coating कर देते हैं तो उसको sustained release as a sustained release product हम जो है वो use कर सकते हैं. Objectionable odor and bitter test can be masked by coating techniques. By a coating, हम bitter test जो होता है उसको mask कर देते हैं. Suitable for large scale production के लिए बहुत ही large scale production के लिए बहुत ही suitable है. Greatest chemical and microbial stability over all oral doses form. इसकी stability जो है more than other doses form जैसे कि अगर हम suspensions ले रहे हैं या फिर कोई भी other liquid doses form जो है वो ले ले उसके comparison में जो इसकी stability है वो बहुत ही अच्छी होती है. इसमें microbial growth की chances in comparison to other doses form बहुत ही कम होते हैं. तो product और जो इसका contact होता है मतलब environmental context से हम इसकी coating कर देते हैं तो जो core product है हमारा वो effect होने उसके effect होने के chances बहुत ही कम होते हैं. That's why it's it is very stable in comparison to other doses form. Product identification is easy and rapid, requiring no additional steps when employing on embossed and or monogrammed punch pieces. Some disadvantages of tablet doses form are difficult to swallow in case of a children and unconscious patient. Children. को स्वालों करने में निगलने में तकलीफ होती है दिक्कत होती है वो नहीं कर सकते हैं एंड जो अनकॉन्शियस पेशेंट है उसको हम नहीं दे सकते हैं टैबलेट फॉर्म में. उसको हम कोई दूसरा रूट आईवी रूट या फिर कोई भी दूसरा रूट है वो यूज करेंगे ड्रग्स देने के लिए. सम ड्रग्स जो होती है असिस्ट कंप्रेशन इन टू डेंस कॉम्पैक्ट going to amorphous nature, low density character, and drug with a poor weighting, slow dissolution properties, and optimum absorption, high in GIT, may be difficult to formulate or manufacture as a tablet that will still provide adequate or full drug viability. तो जो भी हम ले रहे हैं तो GIT के लिए ले रहे थे इसको इसकी viability के बहुत अच्छी viability नहीं होती है oral dosage form की. अगर टैबलेट की बात करें तो और इसका जो बिटर टेस्टिंग ऑफ ड्रग है वो भी हम अगर ओरली ले रहे हैं अगर कुछ ड्रग्स ऐसे हैं जो बहुत ही बिटर हैं तो उनको भी आसान नहीं है सॉल्व करना. तो ड्रग विद एन ऑब्जेक्शनेबल ऑर्डर और ड्रग दैट आर सेंसिटिव टू ऑक्सीजन में रिक्वायर एनकैप्सुलेशन और कोटिंग मतलब ऐसी ड्रग्स जो सेंसिबल है एनवायरनमेंट
मॉइस्चर कंटेन कर लेती है, तो इसका एनकैप्सुलेशन और कोटिंग जो है वो बहुत ही मस्ट है, जरूरी है इन सच केसेस। इसमें हम टैबलेट की जगह कैप्सूल प्रेफर करते हैं, जिसको हम जो भी हमारा कोर मटेरियल है या एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स बोलेंगे हम जो भी है, उसको हम कैप्सूल में एनकैप्सुलेटेड करके प्रेफर करते हैं। वो लोएस्ट कॉस्ट में है इन कंपैरिजन टू टैबलेट्स। तो अगर हम देखें तो डिफरेंट टाइप्स ऑफ टैबलेट्स जो होती हैं अवेलेबल है, टैबलेट इंजेस्टेड ओरली, जो टैबलेट ओरली दी जाती हैं, जैसे कि कंप्रेस टैबलेट है, जैसे पैरासिटामोल टैबलेट है, मल्टीपल कंप्रेस टैबलेट है, एंड रिपीट एक्शन टैबलेट है, डिलेड रिलीज टैबलेट है, जैसे कि एंटी कोटिंग टैबलेट्स वगैरह जो हम इसमें यूज करते हैं, शुगर कोटेड टैबलेट्स होती हैं, शुगर कोटेड टैबलेट्स हम इसमें यूज करते हैं टेस्ट मास्किंग वगैरह के लिए, जिससे कि उनका जो मल्टी विटामिन टैबलेट्स वगैरह जो होती है, जिससे कि जो कोर प्रोडक्ट है वो सेफ रहे। फिल्म कोटेड टैबलेट्स जो है, मेट्रोनिडाजोल टैबलेट्स वगैरह जो है वो एज अ फिल्म कोटिंग के लिए वो टैबलेट हम यूज करते हैं। चुएबल टैबलेट्स है, जैसे कि एंटासिड्स टैबलेट्स वगैरह जो हम लेते हैं वो इसमें रहती है। इसके बाद टैबलेट इन ओरल कैविटी में, ओरल कैविटी में जो हम ड्रग यूज करते हैं, जैसे कि बकल टैबलेट होती है, जो विटामिन सी की टैबलेट्स होती हैं वो आप सभी यूज करते हैं, सबलिंगल टैबलेट्स जो होती हैं, विक्स मैंथॉल की जो टैबलेट्स हम यूज करते हैं वो सबलिंगल टैबलेट्स होती हैं, ट्रोचस और लोजेंस होते हैं, डेंटल कोन्स होते हैं, तो ये सारी जो ओरल कैविटी में दी जाने वाली जो टैबलेट्स हैं बकल टैबलेट, सबलिंगल टैबलेट, ट्रोचस एंड लोजेंस एंड डेंटल कोन, ये सारे जो हैं वो हम यूज करते हैं ओरल कैविटी। Then see, tablet administered by other route, जो other route के थ्रू दी जाती हैं टैबलेट्स, जैसे इम्प्लांटेशन टैबलेट, वेजिनल टैबलेट, जैसे क्लोट्रिमाजोल टैबलेट्स वगैरह जो वेजिनल टैबलेट्स हैं वो हम यूज करते हैं। अगर हम टैबलेट यूज इन प्रिपेयर सॉल्यूशन, जिनका हम सॉल्यूशन प्रिपेयर करके फिर इंटेक करते हैं, वो रहती है टैबलेट फॉर्म है, लेकिन जब हमें उन्हें इंटेक करना लेना है तो एडमिनिस्ट्रेट करना है, तो हम उसको सॉल्यूशन फॉर्म, जैसे कि इफरवेसेंट टैबलेट जो है वो, जैसे कि डिस्प्रिन टैबलेट है, डिस्पेंसिंग टैबलेट है, एंजाइम टैबलेट्स जो होती है, हाइपोडर्मिक टैबलेट्स होती है, आफ्टर प्रिपेयरिंग अ सॉल्यूशन हम यूज करते हैं, टैबलेट टैबलेट ट्रैचुरेट्स जो होते हैं, जैसे एंजाइम टैबलेट, डिसइंफेक्टेंट्स वगैरह जो यूज करते हैं वो कैटेगरी के अंदर। इसके बाद हम बात करें टैबलेट इंग्रेडिएंट्स। इन एडिशन टू एक्टिव इंग्रेडिएंट्स, टैबलेट्स कंटेन अ नंबर ऑफ इनर्ट मटेरियल नोन एज एडिटिव्स और एक्सिपिएंट्स। डिफरेंट टाइप्स एक्सिपिएंट्स जो होते हैं इसके अंदर इंक्लूड होते हैं, जैसे डाइलिएंट्स एंड बाइंडर्स, डिसइंटीग्रेंट, लुब्रिकेंट, ग्लाइडेंट, लुब्रिकेंट्स एंड ग्लाइडेंट्स, कलरिंग एजेंट, पेविंग एजेंट्स, स्वीटनिंग एजेंट्स। ये सारे जो एक्सीपिएंट्स होते हैं वो हम यूज करते हैं। ये एक्सीपिएंट्स हम क्यों यूज करते हैं, हमारी जो ड्रग है उसकी जो क्वालिटी है उसको इम्प्रूव करने के लिए और उसे एक बल्क प्रोवाइड करने के लिए हम ये सारी चीजें यूज करते हैं, उसकी जो प्रॉपर्टीज होती है उनको एनहेंस करने के लिए एज रिक्वायर्ड पर द ड्रग, मतलब कौन सी ड्रग को किस तरीके का डाइल्यूएंट्स या बाइंडर्स का रिक्वायरमेंट है, कंपेटिबल है उसके साथ, सूटेबल है, वो सारी चीजें हम जो एक्सीपिएंट्स हैं वो सूटेबल एक्सीपिएंट्स हम यूज करते हैं। एक्सीपिएंट्स के फंक्शन क्या होते हैं, इम्पार्ट वेट, एक्यूरेसी, वॉल्यूम, ये सारी चीजों को इम्प्रूव करना होता है और हमारा जो डोज है उसको एक्यूरेसी प्रोवाइड करना है, डोज को इम्प्रूव सॉलिबिलिटी है, जब जो भी ड्रग है हमारी उसकी सॉलिबिलिटी को इम्प्रूव करना है, इंक्रीज स्टेबिलिटी, इनहेंस वायबिलिटी, मॉडिफाइंग ड्रग रिलीज, हमारा जो ड्रग रिलीज है उसको मॉडिफाई करने के लिए भी हम बहुत सारे एक्सीपिएंट्स जो है वो यूज करते हैं, असिस्ट प्रोडक्ट आइडेंटिफिकेशन के लिए, इंक्रीज पेशेंट एक्सेप्टेबिलिटी, जैसे सेम टाइम बेटर टेस्ट है या फिर कोई भी, तो उसको हम उस तरीके से कि पेशेंट की एक्सेप्टेबिलिटी बढ़े तो उसको मास्किंग के लिए या फिर हम एज सूटेबल एक्सीपिएंट जो है उसके अंदर यूज करते हैं, फैसिलिटेट यूज फॉर्म डिजाइन के लिए, ये सारी चीजों के लिए हम एक्सीपिएंट्स हैं वो यूज करते हैं, उनके फॉलोइंग फंक्शंस होते हैं, जैसे कि डाइल्यूएंट्स जो होते हैं आर फिलर्स होते हैं यूज टू मेक रिक्वायर्ड बल्क ऑफ द टैबलेट व्हेन द ड्रग डोसेस इटसेल्फ इज इनएडिक्वेट टू प्रोड्यूस द बल्क, मतलब जो भी हमारा एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट है उसको बल्क प्रोवाइड करने के लिए ही हम डाइल्यूएंट्स यूज करते हैं। सेकेंडरी रीजन अगर हम बात करें टू प्रोवाइड बेटर टैबलेट प्रॉपर्टीज, जैसे इम्प्रूव कोहेशन,
फोर्स को इंक्रीज करते हैं जिससे कि जो कंप्रेशन है उसमें कोई दिक्कत ना आए. टू परमिट यूज ऑफ डायरेक्ट कंप्रेशन, डायरेक्ट कंप्रेशन टैबलेट जो हम बनाते हैं उसमें हम जो एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स हैं उसके साथ जितनी भी चीजें हैं हम उसको प्राइमरली मिक्स करके कंप्रेस्ड करते हैं. तो उसमें हम एज अ डायलिएंट जो है बहुत ही अच्छा रोल प्ले करते हैं मैन्युफैक्चरिंग टू प्रमोट फ्लो और प्रमोट फ्लो प्रॉपर्टीज को इंक्रीज करने के लिए हम यूज करते हैं डायलिएंट्स. इसकी जो डायलिएंट्स होती है उनकी क्या क्या प्रॉपर्टीज होती है, दे मस्ट बी नॉन टॉक्सिक, दे मस्ट बी कमर्शियली अवेलेबल इन एक्सेप्टेबल ग्रेड में, एंड देयर कॉस्ट मस्ट बी लो, they must be physiological inert, they must be physically and chemically stable by themselves in combination with the drug. मतलब जो भी हम drug use कर रहे हैं उसके साथ उसके combination के साथ में उसको physically और chemically stable form में रहना चाहिए. And they must be free from all microbial contaminations and they do not alter the viability of drugs. They must be color compatible. जब भी हम यूज कर रहे हैं तो जो कलरिंग एजेंट्स हम यूज कर रहे हैं, जो डाइस यूज कर रहे हैं उसके साथ भी कंपैटिबल होना चाहिए, कहीं वेरिएशन ना आए हमारे फिनिश्ड प्रोडक्ट के अंदर. कॉमन यूज जो टैबलेट डायलिएंट्स होते हैं जैसे कि लैक्टोज है, एनहाइड्रस एंड स्प्रे ड्राई लैक्टोज यूज करते हैं, डायरेक्टली कंप्रेस्ड स्टार्च है, हाइड्रोलाइज्ड स्टार्च है, माइक्रोक्रिस्टलाइन सेल्यूलोज है, डायबेसिक कैल्शियम फॉस्फेट डिहाइड्रेट है, कैल्शियम मैनिटॉल्स हैं, कैल्शियम सल्फेट डिहाइड्रेट है, मैनिटॉल्स, सॉर्बिटॉल, सुक्रोज, डेक्सट्रोज, ये सारे जो डायलिएंट्स हैं वो नॉर्मली हम जो है यूज करते हैं इन टैबलेट डोसेज फॉर्म में. बाइंडर्स एंड एडिटिव्स का रोल क्या होता है, बाइंडर एंड एडिटिव्स जो होते हैं दीज मटीरियल्स आर एडिड आइदर ड्राई और इन अ वेट फॉर्म to form granules or to form cohesive compact for directly compressed tablet. मतलब ये कहीं ना कहीं cohesion जो है उसको improve करते हैं, जैसे compact form में जो granules होते हैं वो हमें मिलते हैं, और ये dry और wet दोनों form में हम use कर सकते हैं granulation के लिए. जैसे कि example acacia tragacan solution for 10-25% concentrated तो हम बनाते हैं इसमें सॉल्यूशन. एंड सेल्यूलोज डेरिवेटिव्स जो होते हैं मिथाइल सेल्यूलोज वगैरह, हाइड्रोक्सी प्रोपाइल मिथाइल सेल्यूलोज, हाइड्रोक्सी प्रोपाइल सेल्यूलोज, जिलेटिन जो है वो हम इसमें यूज करते हैं, ग्लूकोज यूज करते हैं, पॉलीविनाइल पायरोलिडॉन यूज करते हैं 2% कंसेंट्रेशन पे, स्टार्च पेस्ट जो है 10-20% सॉल्यूशन इसका हम प्रिपेयर करके इसको यूज करते हैं फॉर ग्रेनुलेशन के लिए, सोडियम एल्जिनेट जो है वो यूज करते हैं, सॉर्बिटॉल यूज करते हैं. तो ये सारे बाइंडर्स एंड एडिटिव्स हैं जो कॉम्पैक्ट फॉर्म या ग्रेनुलेशन फॉर्म के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं जिन्हें हम यूज करते हैं. अगर हम डिसइंटीग्रेट की बात करें तो एडिड टू अ टैबलेट्स फॉर्मुलेशन टू फैसिलिटेट इट्स ब्रेकिंग और डिसइंटीग्रेशन व्हेन इट कॉन्टैक्ट इन वाटर इन द GIT. एग्जाम्पल के लिए जैसे कि 20% ऑफ टैबलेट वेट का हम यूज करेंगे स्टार्च को, स्टार्च डेरिवेटिव जो होते हैं प्रिमोजेल एंड एक्सप्रोटिव जो होते हैं 1-8% होते हैं, क्लेज जो होते हैं, सेल्यूलोज, सेल्यूलोज डेरिवेटिव जो होते हैं, एंड कार्बोक्सी मिथाइल सेल्यूलोज, अल्जिनेट, PVP, ये सारे जो क्रॉस लिंक पॉलीमर्स वगैरह जो हम यूज करते हैं ये सारे डिसइंटीग्रेट होते हैं जो टैबलेट की फॉर्मुलेशन में डिसइंटीग्रेट को एनहांस करते हैं या प्रोवाइड करते हैं जब ये GIT या वाटर के कॉन्टेक्ट में आता है तो इसके डिसइंटीग्रेशन में हेल्पफुल होते हैं. इसके बाद होता है सुपर डिसइंटीग्रेंट्स जो होते हैं वो भी हम यूज करते हैं 12-10 fold विद इन 30 seconds व्हेन कॉन्टेक्ट वाटर. मतलब ये विद इन 30 seconds के अंदर डिसइंटीग्रेशन, अगर हमें रैपिड डिसइंटीग्रेशन कराना है तो हम यूज करते हैं जो क्रॉस कार्मेलोज वगैरह, क्रॉस लिंक सेल्यूलोज, क्रॉस पॉविडॉन, क्रॉसलिंग पॉविडॉन पॉलीमर्स जो होते हैं, या फिर सोडियम स्टार्च ग्लाइकोलेट क्रॉसलिंग स्टार्च, दिस क्रॉसलिंग प्रोडक्ट्स स्वेल विद इन 30 seconds इन कॉन्टेक्ट विद वाटर. जैसे ये वाटर के कॉन्टेक्ट में आते हैं ये 30 seconds में स्वेल हो जाए. A portion of a disintegration is added before granulation and a portion before compression. ये जो portion added किया जाता है before granulation और before compression add किया जाता है, which serve as a glidant और lubricant. दोनों का काम करता है, as a gliding glidant भी work करता है, as a lubrication के लिए.
तो लुब्रिकेंट एंड ग्लाइडेंट जो होते हैं, वो लुब्रिकेंट जो होते हैं इंटेंडेड टू प्रिवेंट एडहेशन ऑफ टैबलेट मटेरियल टू द सरफेस ऑफ द डाइस, जो डाइस की सरफेस है उससे एडहेशन से प्रिवेंट करते हैं जो हमारा टैबलेट मटेरियल है उसको, लुब्रिकेंट जो होते हैं. एंड पंचेस रिड्यूस इंटर पार्टिकल फ्रिक्शन, जो इंटर पार्टिकल फ्रिक्शन है उसको रिड्यूस करते हैं. एंड इम्प्रूव द रेट ऑफ फ्लो ऑफ द टैबलेट ग्रेनुलेशन, जो टैबलेट का ग्रेनुलेशन है उसके रेट ऑफ फ्लो को जो है वो इंक्रीज करते हैं, जिससे कि हमारे जो टैबलेट है उसमें वेट वेरिएशन के चांसेस बहुत कम होते हैं, जो एडिशन हो जाता है मशीन से और जो डिफेक्ट्स होते हैं वो मिनिमम हो, इसलिए हम ये जो लुब्रिकेंट्स होते हैं वो यूज करते हैं. ग्लाइडेंट्स जो होते हैं वो भी आर इंटेंडेड टू प्रमोट फ्लो ऑफ ग्रेन्यूल्स और पाउडर्स मटीरियल बाय रिड्यूसिंग द फ्रिक्शन बिटवीन द पार्टिकल्स, जो पार्टिकल के बीच में फ्रिक्शन है उसको रिड्यूस करके क्या करता है एडिशन जो है और प्रमोट करता है फ्लो ऑफ ग्रेन्यूल्स को पाउडर मटेरियल को बाय रिड्यूसिंग द फ्रिक्शन बिटवीन द पार्टिकल्स, पार्टिकल्स के बीच के फ्रिक्शन जो है उसको रिड्यूस करके उसकी फ्लो प्रॉपर्टी को इम्प्रूव करते हैं. एग्जांपल के लिए जैसे हम बात करें कि लुब्रिकेंट्स होते हैं स्टेरिक एसिड, स्टेरिक एसिड सॉल्ट्स, स्टेरिक एसिड मैग्नीशियम स्टेरेट, टैल्क, पीईजी, पॉलीइथाइलिन, ग्लाइकोल, सर्फेक्टेंट जो होते हैं, ग्लाइडेंट्स जो होते हैं वो जैसे कि कॉर्न स्टार्च 5-10% हम यूज करते हैं कंसेंट्रेटेड, टैल्क जो है वो 5% यूज करते हैं कंसेंट्रेटेड, सिलिका डेरिवेटिव्स जो है कोलाइडल सिलिका सच एस है कैब ओसल एंड ये एरोसल वगैरह जो है वो सब हम 0.2 बहुत ही मिनिमम यूज करते हैं, इसका कंसेंट्रेशन 0.25-3% तक ही हम इसे यूज करते हैं एज ए लुब्रिकेंट. कलरिंग एजेंट की अगर हम बात करें तो द यूज ऑफ कलर्स एंड डाइज इन टैबलेट्स हैज थ्री पर्पस, मास्किंग ऑफ कलर ड्रग्स, प्रोडक्ट आइडेंटिफिकेशन, प्रोडक्शन ऑफ मोर एलिगेंट प्रोडक्ट. ऑल कलरिंग एजेंट्स मस्ट बी अप्रूव्ड एंड सर्टिफाइड बाय FDA, मतलब जितने भी हम कलरिंग एजेंट्स यूज कर रहे हैं वो FDA सर्टिफाइड होना चाहिए. टू फॉर्म्स ऑफ कलर आर यूज्ड इन अ टैबलेट प्रिपरेशन, दो टू फॉर्म की कलर जो होते हैं वो यूज करते हैं FDC एंड D and C डाइज यूज करते हैं. These dyes जो होते हैं are applied as solution in the granulations agents or lake form of these dyes. Lakes are dyes absorbed on hydrous oxide and employed as a dry powder coloring. Example के लिए हम देखें तो FD&C yellow and 6 sunset yellow dye जो है वो हम use करते हैं. FD&C yellow 5 tartrazine use करते हैं. FD&C green 3 fast green color जो dye है वो use करते हैं. FD&C blue 1 brilliant blue color की हम dye use करते हैं. FD&C blue 2 indigo common जो drug होता है वो हम उसका dye use करते हैं. इस type के coloring agent जो है वो हम use करते हैं. Flavoring agent जो होते हैं for chewable tablets, flavors oil जो है वो हम यूज करते हैं. स्वीटनिंग एजेंट्स फॉर अ च्यूएबल टैबलेट शुगर एंड मैनिटोल आर यूज्ड एज अ स्वीटनिंग एजेंट. सैक्रीन जो होता है आर्टिफिशियल स्वीटनर है जो 500 टाइम्स मोर स्वीटर होता है देन सुक्रोज. इसके डिसएडवांटेज हैं बिटर आफ्टर टेस्ट एंड कार्सिनोजेनिक होता है. एंड एस्पार्टम जो है वो भी आर्टिफिशियल स्वीटनिंग एजेंट है जिसे हम यूज करते हैं. इसका डिसएडवांटेज जो है वो भी लैक ऑफ स्टेबिलिटी इन प्रेजेंस ऑफ अ मॉइस्चर. तो ये सारे एज अ स्वीटनिंग एजेंट्स यूज किए जाते हैं. थैंक यू वेरी मच. हैव अ नाइस डे.